मेरे घर का शीशा डैमेज हो गया था, बट मैंने उसे चेंज नहीं किया। आप भी अपने शीशे को चेंज ना कीजिएगा। चले आपको एक ट्रिक बताता हूँ। किसी भी ग्लास को फौरन से रिपेयर करने के लिए इस ग्लास रिपेयर फ्लूइड को यूज करें। सिर्फ ग्लास कैप पर फोकस करें अपने शीशे को रिपेयर करने के लिए। फ्लूइड को यूज करने के बाद यूज एन एयर ड्राई फॉर हाफ एन आवर टू रिस्टोर द न्यू ग्लास। चाहे वो कार ग्लास हो, घर के दरवाजे का ग्लास हो या फिर विंडो ग्लास हो, किसी भी ग्लास पर पानी या फिर डस्ट आने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता और इसकी लाइफ टाइम की गारंटी भी दी जा सकती है। आप अपने ग्लास के टूटे हिस्सों को भी रिपेयर कर सकते हैं। सो द मैन्युफैक्चरर इज डूइंग एक्टिविटीज। ऑर्डर नाउ, बाय वन गेट वन फ्री। अगर आपके पास भी ग्लास है तो इसे जरूर ट्राई करें।